बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब के बंदों की खिदमत का सिलसिला जारी है। तौंसा में छठा और सातवां ट्रक जो है तकसीम के लिए पहुंच चुका है और अल्लाह के फजल करम से रब के बंदे जो हैं अपने हिस्से के बिस्तर जो है वो लेकर जा रहे हैं। अल्लाह पाक जिन लोगों ने ये तावन किया है उनका तावन कबूल फरमाए। ये सिलसिला खैर जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमने कई ट्रक मज़ीद लेकर जाने हैं और कई लोग हमारे और आपके मुंतज़िर हैं। अल्लाह पाक आपका ये तावन कबूल फरमाए। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर एक ट्रक जो है इंशाल्लाह लेकर हम जा रहे हैं। तो आप ये देख रहे हैं लोग बैठ के आराम से खाना भी खा रहे हैं। अल्लाह पाक कबूल फरमाए। जिन लोगों ने ताउन किया है ताउन वो करते रहें, हम लोगों तक पहुँचाते रहें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आगाज़ सहर, हमारा आज़्म भलाई हर कदम।